पिता, एक खामोश पाठशाला। एक पिता का वह हृदय स्पर्शी संवाद जो बेटे को उम्र भर सिखाता रहा, पर वो समझ देर से आया। बेटा, शब्दों में मैं कभी ज्यादा नहीं बोला, पर हर सुबह तेरा टिफिन भरते हुए, हर रात तुझे खामोशी से देखकर मुस्कुराते हुए मैं तुझसे बहुत कुछ कहता रहा। तेरे बचपन में जो डांट थी वो गुस्सा नहीं, एक ढाल थी, ताकि दुनिया की मार तुझ तक न पहुंचे। जब तू चला, मैंने तुझे गिरने दिया, क्योंकि तुझे खुद चलना आना चाहिए था। हर चोट पर मैं चीखा नहीं, पर रात को तेरे लिए रोया जरूर। जब तू बड़ा हुआ, तूने मुझसे कम बात करना शुरू किया। मैं चुप रहा, क्योंकि पिता की भूमिका सलाहकार की नहीं, परछाई की होती है, जो तब तक रहती है जब तक सूरज है। तू कहता था, पापा समझाते क्यों नहीं? मैं कहता, कभी मेरी चुप्पी समझ लेना बेटा, वहीं पूरी किताब है। मैंने तुझे उड़ने के लिए पंख दिए, पर उड़ान वो तुझे खुद भरनी थी। तू कहता, पापा आपने कुछ अपने लिए नहीं किया। सच ये है कि बेटा, तू ही तो मेरा सपना था। जिस दिन तू अपने पैरों पर खड़ा हुआ, मैंने खुद को सबसे अमीर महसूस किया, बिना किसी बैंक बैलेंस के। जब तू पहली बार असफल हुआ, मैंने तुझसे कहा, डर मत, ये हार नहीं, तेरे हौसले को जंग लगने से बचाने वाली चुनौती है। तू सोचता रहा कि मैं हमेशा रोकता रहा, पर मैं तो बस संभालने की तैयारी करता रहा। तुझे ये एहसास कभी नहीं हुआ कि जब तू पहली बार घर से दूर गया, मैंने कई रातें बिना खाए गुजारी, क्योंकि मेरा बेटा अब मेरे बगैर चलना सीख रहा था। तेरी हर सफलता पर मेरी चुप्पी मत समझ लेना, वो इसलिए थी कि तू अपनी मेहनत का श्रेय खुद को दे सके। बेटा, जब मैं नहीं रहूंगा, तब एक दिन तू कहेगा, काश पापा की वो बात और गहराई से समझी होती। और शायद उस दिन तू किसी को डांटेगा नहीं, बल्कि उसे समझाएगा, जैसे मैं तुझे समझाना चाहता था, पर कह नहीं पाया। पिता का प्यार मां की तरह उजागर नहीं होता। वो राख की परतों में छिपा अंगारा है, जो बस तपता है तुझे रोशनी और गर्मी देने के लिए। जब तू खुद बाप बनेगा बेटा, तब मेरी खामोशी की आवाज तुझे सुनाई देगी, और शायद उस दिन तुझे मेरी आंखों का नम होना भी समझ आएगा। पिता, खामोशी में छिपा सागर। पिता, खामोशी में छिपा सागर। बेटा, तेरे जन्म के साथ मेरी रातों की नींद चली गई थी, पर वो बेचैनी, थकान नहीं, एक सपना था जो हर दिन तुझे बेहतर बनाने के लिए आंखों में पल रहा था। जब तू छोटा था, मां के पास जाकर तू रोता था, और मैं दूर से देखता था। मां के आंचल में सुकून था, और मेरे कांधे पर जिम्मेदारियों का बोझ। मैं चाहता था कि तू मुझसे भी वैसे ही चिपक कर बोले, पर मैं जानता था मुझे तेरे लिए मजबूत बनना था, भावुक नहीं। तेरे हर कदम को संभालने की कोशिश में मैं खुद लड़खड़ाया। तेरे लिए जो किया वो गिनाने लायक नहीं, क्योंकि एक पिता का प्रेम घोषणाओं में नहीं, कर्म में होता है। जब तू बड़ा हुआ, तेरी जिंदगी में दोस्त आ गए, सपने आ गए, मैं वहीं रहा, बस एक पुरानी डायरी की तरह, जिसे तूने शेल्फ में रख छोड़ा। तू मां के दिल की बात जानता था, पर पिता की आंखों का नम होना कभी नहीं पड़ सका। तूने मेरे डांट को कठोरता समझा, पर वो तेरी हदों की सुरक्षा थी। तूने मेरी सलाहों को रोक समझा, पर वो अनुभव की दीवारें थीं जो तुझे गिरने से रोकती थीं। बेटा, आज तू खुद फैसले लेता है, मुझे अच्छा लगता है, पर कभी कभी लगता है तूने मेरे अनुभवों की किताब खोली ही नहीं। तेरे लिए मैंने रातों को ओवरटाइम किया, अपने सपनों को होल्ड पर रखा। तेरे स्कूल के फीस, तेरे पहले मोबाइल, तेरे कॉलेज के एडमिशन, सब मेरे लिए नहीं बेटा, तेरे लिए थे। और जब तू ये कहता है कि पापा आपने किया ही क्या, तब मेरी आत्मा चुपचाप बिखर जाती है। तू मेरी आंखों में कभी झांक कर देख, जहां सालों का परिश्रम, त्याग और बिना शिकायत जिया हुआ जीवन बसा है। आज तू मुझसे दूर है, और मैं मौन रहकर सिर्फ यादों को जीता हूं, पर मन से दुआ करता हूं, तू गिर मत बेटा, पर अगर गिरे तो याद रखना, पिता का हाथ हमेशा तेरे पीछे रहेगा, बस आवाज नहीं देगा। तू मां का दुलारा है बेटा, और रहेगा, पर एक बार उस पिता की पीठ भी थपथपा देना जिसने तुझे कभी थकने नहीं दिया।
पिता की खामोशी को नजरअंदाज मत करो, वो एक पूरी किताब है। जिसकी मेहनत पर तू खड़ा है उसे कभी पीछे मत छोड़। मां को स्नेह दो, लेकिन पिता को सम्मान मत भूलो। वो आदमी जो कभी कुछ नहीं मांगता, वही सबसे ज्यादा तुम्हारे लिए देता है। लेखन एवं प्रस्तुति डॉक्टर अशोक खडेलवाल।